मोटू बिल्ली ने पहली बार दीवार पर बड़ा आईना देखा। उसे लगा सामने कोई दूसरी बिल्ली खड़ी है। मोटू ने डराने के लिए अपनी पूंछ खुलाई तो आईने वाली बिल्ली ने भी वही किया। गुस्से में मोटू उस पर झपटी, लेकिन उसका सिर सीधे तड़ाक से कांच से टकरा गया। मोटू चकराकर गिर गई। उसने सोचा, ये दूसरी बिल्ली तो बड़ी सख्त है और इसके पास जादुई ढाल है। तब से मोटू आईने के सामने से हमेशा टिप टो करते हुए निकलती है। स्टोरी अच्छी हो तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना।